विंटर्स आते ही कफ कोल्ड सबसे पहले नॉक करते हैं। तो क्यों ना इस बार इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग किया जाए एक टेस्टी वे में। आज हम बना रहे हैं विंटर स्पेशल सुड़का। पैन में 1 चम्मच घी डालेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बेसन और काली मिर्च डालकर हल्का सा भून लेंगे। अब ऐड करेंगे सौंठ और हल्दी पाउडर और मिक्स कर लेंगे। थोड़े से बादाम डाल के हल्का सा सौटे कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ मिल्क। केसर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हाई फ्लेम पर 2 से 3 बॉईल आने देंगे और फ्लेम को कर देंगे ऑफ। लास्ट में ऐड करेंगे गुड़ और कंटिन्यू स्टर करते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लीजिए रेडी है एकदम वार्म एंड हेल्दी विंटर सिप। ठंड के दिनों में हेल्थ को बूस्ट करने के लिए एक परफेक्ट हीलर है ये सुड़का। तो आप भी इसे रात में सोने से पहले ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए अपने लव वंस के साथ।